तो गिन्नू को घुमाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है। ये देखो मजे में बैठा है आधे रेन कोट। ये देखिए आप, इनके देखिए। गिनू इधर देखो, इधर देखो, ना मुकड़ा दिखाओ तुम यहाँ से। ये देखो मजे में बैठा है और यहाँ के नज़ारे देख रहा है। दूर दूर तक कोई नहीं है और इसको पता नहीं क्या देखने में यहाँ पे मज़ा। ये हम आधा रेनकोट खुद पहने, आधा रेनकोट इस गिन्नू के ऊपर रखे हुए हैं। इसे मौज आ रही है बारिश में, घर से ऐसे नहा नहीं जाता है, इसकी हालत ख़राब हो जाती है। और यहाँ पूरा बारिश में भीग रहा है आधा रेनकोट पहन के। इस गिन्नू का कुछ नहीं हो सकता है।